सभी भाइयों को नमस्कार। ये जो आप गाय देख रहे हैं ये सेकंड लैक्टेशन में है, अभी ब्याने वाली है। भावनगर ब्लडलाइन की ये गाय, इसका आप कलर देख सकते हैं, अति सुंदर और बहुत ही सुंदर ये गाय है। अभी इसको ब्याने में टाइम है 15 से 20 दिन का। बहुत ही अच्छे इसके जड़वार थन हैं। इसने पहलों ने 12 से 13 लीटर दूध दिया है। और ये भी लगभग 13 से 14 लीटर दूध देगी। अभी 20 दिन का इसका टाइम है ब्याने में। इसका आप कलर देख सकते हैं, कितना सुंदर कलर है इसका, बहुत ही शाइनिंग। ये मेरे फार्म पे आज ही आई है, इसलिए थोड़ा डर रही है, भयभीत हो रही है, इसलिए थोड़ा चारा भी कम खा रही है। बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छी सीधी गाय है। ये आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी, कान, सींग, जो भी गिर की ओरिजिनल गिर की पहचान होती है वो सारी पहचान इसमें है, वो सारी खूबियां हैं इसमें। ये थोड़ा डर रही है दूसरी गायों से भी, अन्य गायों से भी। अकेली थी एक अपने घर में, एक इसकी माँ थी। मेरे पास आज ही आई है फार्म पर, इसलिए थोड़ा भयभीत सा स्वभाव हो गया इसका। बहुत ही सुंदर गाय है, अभी सेल के लिए अवेलेबल है। भाइयों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद, नमस्कार भाइयों।